अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। आज मौसम बहुत अच्छा है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है और बारिश का मौसम बन रहा है। कल अंधारी भी आई थी रात को और लाइट भी चली गई थी। मौसम बहुत प्यारा है। अभी हम बाहर चल के देखते हैं। दोस्तों अभी हम बाहर जा रहे हैं और ये देखें मौसम बहुत प्यारा है, हवा चल रही है ठंडी ठंडी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।